अरे चला क्या को तबीयत मार तो ठीक छो तेरा ठीक हो जा ठीक छो तबीयत ठीक छो सब सब ठीक छो चला तू भेरी डॉक्टर पाज से तो के काम छी डॉक्टर साहब के बताम छी तोले मेरे को बताए नहीं तो आजकल 99 ना बताड़ा नहीं के अपना मना खा तुम मोने वाला लटकाइए तो वही डॉक्टर पास जर्सी जा वो काम छिया ते के खासा को बहुत थोड़ी बीमारी है कि बहुत खर्च लागला तू घर जा आप इस बाजू के भेजिए तो ना ना ते के बात तो होपलेस जाला वर्ष का ते के बाट पर चक्कर आए वो आप इस बाजू के भेजिए कम सी चला के बात ना एक कहे तो मेरे गणू जैसा के बाना सब लगा तो सब बेचल घर बार बेचल को वार के भाई हूं बात करूं मैं ते चिंता नहीं कर जब तू हंसा तेरे इलाज करबे छोड़ के बेचल ए सोड़म छा तुम होती ए बात कर छियो हम गणेश भते दिन में खासम मैं कथा चला तू डॉक्टर के दिखा लिया को बानो के कनी फिर बते वो बेचारा ला गावर का मुखड़ बनर छ रूम पर कमरम कम से भते दिक्कत है कि कैसी खर्चालो कि हमको बोलो रो डॉक्टर साहब के विचार से बताओ अरे दोन मग पहली के लिए नहीं बताए कि गणेश तबियत खराब है चल पहली हो बाबा चल पहली हो तो हिट काम रोजो का ऐसा झाड़ी वाला काम हो कभी हो कभी नहीं हो जा मेरे गिनू जैसा हो तो हिट जब तू खर्च वाला लगो किला नहीं लगो ना अब ए सोड़म छा तुम्हें बात कर छिया अब घर के ती हमल गणेश सामने का हाल अब खर्च कर दे हल क्या हल न तू यह बता मेरा दिमाग उसका खराब हो रहा तुम सनियाल कच कच लगा दिशा पश्चिम में न घर से चलो तेरे बात जो सुनू वो जो लोग वजह डॉक्टर में पूछो बोले दिमाग खराब का है नहीं बन तुम ना घर कर सही रहने देना नहीं बन रहने देना डॉक्टर साहब नमस्कार नमस्कार हमें गणेश कम छियो तुमको डॉक्टर साहब बोला था यो लीजिए हम ती जड़ी आए हैं की दिक्कत है कि के बात है कि बताओ हमको ना पता टेंशन नहीं हम हो मैल बुलर छी पे तुमको तमा गणेश कहते खा सारा बहुत दिन में मैल वहाँ टेस्ट करो उमें न्यूमोनी टाइफाइड आ रहा अब वहाँ इलाज हल थोड़ा खर्चा है जाल पर ये लीजिए मैं तुमको बोला रहा अब नान हो वहाँ के कछी डॉक्टर साहब ये बताओ कि अब कैसे हल पे क्या हल तुम्हें बताला जस कला वश करूँ पा जो खर्चाला बता दियो कतवाल क्या हमले था वो करूँ पा ये तो का है ना घर में गरीब आदमी है ये था वो करूँ जुगाड़ ऐसो मैं गणेश इलाज कर लूँ तुम पैसे व्यवस्था करो और थोड़ा गणेश पर हेला करना पड़ल कुछ महीने तक थोड़ा खान पड़ा बिहार चटर बटर बिल्कुल कहीं नहीं खान यह ध्यान धरिए डॉक्टर साहब तुम ठीक कम छा जस तुमको ना वश करबा हम पैसा व्यवस्था करो तुम यो इलाज करो ठीक से धन्यवाद तुम्हार ऐसे जजमान जी कि जो गणेश इलाजम छो वो 20,000 रुपये तक खर्चा चल या व्यवस्था जल्दी करो मैं यह इलाज करूँ तुम पैसे व्यवस्था करो हाँ सुनम था डॉक्टर साहब 20,000 रुपये इंतजाम करो कैसी हल के हल मेरे समझ में नहीं आवा कहाँ मांगो के करो तुम्हारे को जान पहचाना से कतो तो हक करते ला तुम कतो पैसे व्यवस्था करते ला कतो मका कहाँ पड़ा मकला जहाँ पड़ा लिखाओ था मकला कहाँ पड़ा अरे पैसे व्यवस्था में कर दूर कर्ज मांगते कत्ती ज्यादा जरूरत नहीं सुख जो लिखा था ब्याज कर रहे हैं ते ध्यान सु गणेश ध्यान धान
जैसी परहेज कराना बस परहेज कराना होगा। यह नहीं कि वो इसका पानी में छोड़ दिया था चल वश नहीं हटते। भाई मैं कर लिया कर दूँ इलाज तो वह ध्यान धारणा खान पीन का ध्यान धारणा बिल्कुल। ठीक कम छा तुम मैं ध्यान धारू जे तू हसकल में पूर ध्यान धारू रखो गणेश वो तू ऐस के मैं कितनी छोटी छे ना प्राइवेट नौकरी है थोड़ा था मैं पैसों की व्यवस्था करूँ मैं जो जूला तब करूँ तो ऐस के वो गणेश के लिए वो डॉक्टर साहब आ जाए वो एडमिट करे इलाज करे वो ऐसा आप देख लिए वो गणेश के लिए आपको दिखे। चला वो तैयार होना वो डॉक्टर पास जाना तैयार से मैं चल वो तेरे देखा लो तू और मैं जुलते बाजला टूट जाना प्राइवेट नौकरी है टोड़ा खाना तेरे दिखाना है वो टूट चला मैं तेरे देखा लो चला वो तैयार है जल्दी ठीक चीज़ ठीक छो तैयार है दिल भो ओए ले जा मैं चलो गाड़ी चेकन कहाँ चला तेरे तो कभी चलाई नहीं है ये कारण से कहा गाड़ी चला पड़ा मैं ये आगे बेल्ट से जो पहले हो चला तू मैं पहली बार देख हमसे ठीक है क्या पत ब्याह है मैं पहले ले चला छी मैं गाड़ी वो तो आज है कि गरीबी मैं तो पहले ले मैंने गाड़ी चलाई है तो चिंता नहीं कर चला तू बिल्कुल टेंशन नहीं ले तू उसके बीमार है से को बाना में चल तू आराम का मन भी जानू को बाना ठीक करो तो मैं लगा था गणेश के तुम ऐसा करो तुम घर जाओ भो आया मैं आ जाओ इलाज करूँ और भो आया के ले जा और कुछ दवाई ले दे दो भो ठीक छो डॉक्टर साहब तुम यहाँ को इलाज करो भोल में भोल ले चले गए वही तू नहीं जाकर ये डॉक्टर साहब के सुई बड़े दिल का वही भी कहते याद आ नहीं जा मैं तू नहीं जा कहीं जा चला मकला ते याद आ बहुत याद आ तेरे चला बहुत याद आ लेकिन तेरी इलाज बहुत पहले है चलो वही बहुत चुका है को माने चला एक के दिन बाद है भो आजुल में राती पर के माने चला गणेशा भतेर हिट ते इलाज करो तेजन है के भो आयल हिट ते इलाज करो चला हिट ज्योति चली तू घर काम के आज गणेश की हॉस्पिटल छोटे में मौके ले जा मोई ठीक है चली हो ते बाजू डोड़ जा रही मैं तानू देना तो खा मैंने बता रही हाँ ठीक तू जा तू गणेश के लिए आते है तो मैं खा मैंने रख लो पहले बाजे डॉक्टर साहब नमस्कार मैं गणेश कौशल ठीक छो ओ गणेश साहब थोड़ा ठीक छुप है और मैं दवाई लिख पे दूँगी थोड़ा परहेजा और थोड़ा पान है पे बचा थोड़ा तली हिली चीज़ झन दिया आया दी चार महीन रहल वर्ज वह बाद दीदी के धीरे धीरे शुरुआत करिए आए लेकिन खिचड़ी मुँह खिचड़ी है गए हरी साग हो गई मतलब पता चीज़ दिया बाहर कहाँ झंझिया के ठीक है डॉक्टर साहब जस कम छा वर्षा करूँ ओए ओए अगर से मैं तो तेरे बहुत याद आई जा चला मैं कला बहुत तेरी याद है हिट घर डाल बैठी भी जाने सुनम छा आज तो मैं छुट्टी है मैं कहती अबू दगड़िया दे तो जामू के सामान लेना बाजार जामू तुम ऐसा करिए तुम ये गणेश ध्यान दारिए और ये कहीं पानी जन जान दिया सब काम छोड़ दिया के झनका लेकिन जो ध्यान दारिए पूरी भी ठीक है सब बहुत पे खर्च है री हाँ ध्यान दानो मैं जाऊँ हाँ तुम यहाँ ध्यान दारिए ठीक तो तू जा मैं यहाँ ध्यान डालू तू जा
Alay pana chiu, alay pana chiu. હે કે પાણી આવે તો ગણેશ કઈ પાણી પણ દેલી છું ઓરે ગણેશ ઓ ગણેશ તું પાણી के लिए खेलन से चला भैंस की पूछ पानी खेल खेलूं पहली बार देख खेलूं ओरे गणेश चलो तो alay pana chiu तो पानी खेले पानी पण कहे ना है गया तू मग गए खाना को का गया आज तो आज छुट्टी थी ना आज तुम उठा के था हम था इथा जाओ इथा ना तुमको कहा गणेश के देख दिया हाँ हाय कम से मैं देख दिल कम से ना ये बिड़ी चूस आंखों को चश्म ना बे ये चल बीमार है भाई यह तुमको शर्म लाज के नहीं वो पानी में खेला मैं तुम इधर शिव बिड़ बीमार है अल्लाह तो गयो अल्लाह ते पण खेलम शियो ना या तो नान है मैं तुमको तो अकल है नहीं बे ये तो पे लगाई है अब कतु जबती कर्ज मांग रहा और चले को तुम पानी में खेला मां तुम लड़ा नहीं करो भैंस की पूछ आज मैं क्या मानू तमर जस्ट तुम कल वर्षा को ना पानी में खेलो ना क्या करो आपको क्या बेटा ध्यान धारो दोस्तों हमारे वीडियो को तुमको पसंद है तो एक लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर दिया और या तुम्हारे लिए भाग दी तैयार हो और बेल घंटे बटन को दबा दिया और लाल बटन को दबा दिया धन्यवाद।